क्या हुआ खराब हुआ? अचानक ही क्या खराब हुआ? ये आलम देखिए, इस तरीके से आलम हो चुका है। लोगों के रहने के लिए भी बहुत तकलीफ हो गई। लोगों का बिस्तर, छोटे बच्चों को लेकर आखिर में लोग जो है ना घरों के छतों पे जाके रह गए। अभी तकलीफ की क्या बताएं, लोगों के पूरे खाने का सामान लगा, हर चीज खराब हो चुकी है। ये चूल्हा है हालात का, चूल्हा है बेटे, वो पूरा सामान वामान पूरा सामने गली होता है, वहाँ रखे हो गली करके ऊपर रखे, ऊपर से फैला गिरा देखो ऊपर ये सामान है। हाँ। पूरा ये लोग का ये घर का चूल्हा है। ये पानी का आलम देखिए। हम जीएचएमसी कमिश्नर को बार बार कहने के बावजूद भी हमारे काम में जो इतनी लापरवाही हो रही है, अब वक्तिया इस तरीके से ये हाल है कि लोगों को, कितने लोगों का क्या क्या नुकसान हुआ बताना भी मुश्किल है। भावनगर के अंदर ये जो 20 ब्लॉक का एरिया है, टोटली यहाँ पे कम से कम 500 घरों के अंदर ये हम